94 नंबर दाखिल जोईशु आपणे कॉस स्क्वेर एक्स वत्ता कॉस स्क्वेर एक्स वत्ता पाई बाय थ्री वत्ता कॉस स्क्वेर एक्स माइनस पाई बाय थ्री बराबर त्रण दुत्यांश साबित करवुं छे। साबित करवा माटे पहेला डाबी बाजू लईए। डाबी बाजू में आवुं लखेलुं छे कॉस स्क्वेर एक्स वत्ता कॉस स्क्वेर एक्स वत्ता पाई बाय थ्री वत्ता कॉस स्क्वेर एक्स माइनस पाई बाय थ्री। बे वडे गुणो ने बे वडे भागो एटले आखुं सूत्र बनी गयुं टू कॉस स्क्वेर एक्स वत्ता टू कॉस स्क्वेर एक्स वत्ता पाई बाय थ्री वत्ता टू कॉस स्क्वेर एक्स माइनस पाई बाय थ्री। તમે સૂત્રોના જે લિસ્ટ આપી એમાં લખેલું છે ટુ કોસ સ્ક્વેર એક્સ એટલે વન પ્લસ કોસ ટુ એક્સ, તો ટુ કોસ સ્ક્વેર એક્સ વત્તા પાય બાય થ્રી તો વન પ્લસ કોસ ટુ અને ખૂણાને બે વડે ગુણી કાઢવાના કોસ ટુ ઇન્ટુ એક્સ પ્લસ પાય બાય થ્રી, અને એ જ રીતે આમાં પણ ટુ કોસ સ્ક્વેર એક્સ માઇનસ પાય બાય થ્રી એટલે વન પ્લસ કોસ ટુ કોસ ટુ કોસ સ્ક્વેર આલ્ફા તો વન પ્લસ કોસ ટુ આલ્ફા નથી બોલતા ટુ કોસ સ્ક્વેર આલ્ફા આ આલ્ફા છે એવું સમજો, તો ખૂણાને બે વડે ગુણી કાઢ્યા આ એક અને આ એક ટોટલ થયા ત્રણ આ કોસ ટુ એક્સ આ શું થાય બે વડે ગુણાઈ જાય તો કોસ ટુ એક્સ પ્લસ ટુ પાય બાય થ્રી અને આ થાય કોસ ટુ એક્સ માઇનસ ટુ પાય બાય થ્રી। આ ત્રણ એવાને એવા રાખો કોસ ટુ એક્સ એવાને એવા રાખો આ બંનેની અંદર સૂત્ર લગાડો સી વત્તા સી સી વત્તા સી એટલે શું સૂત્ર લાગે ટુ સી સી ટુ કોસ ખૂણાનો સરવાળો ભાગ્યા બે અને ખૂણાની બાદબાકી ભાગ્યા બે ખૂણાનો સરવાળો એટલે ટુ એક્સ વત્તા ટુ પાય બાય થ્રી વત્તા ટુ એક્સ માઇનસ ટુ પાય બાય થ્રી ભાગ્યા બે અને કોસ ખૂણાની બાદબાકી એટલે ટુ એક્સ પ્લસ ટુ પાય બાય થ્રી માઇનસ ટુ એક્સ માઇન પ્લસ ટુ પાય બાય થ્રી માઇનસ માઇનસ પ્લસ ભાગ્યા બે। તમારી પાસે પેમ્પલેટ તો છે જ એટલે પેમ્પલેટની અંદર જોશો તો એ સમજ પડશે। તો થ્રી પ્લસ કોસ ટુ એક્સ ફરી એકવાર આમાં જરો સી વત્તા સી એટલે કયું સૂત્ર લગાડ્યું ટુ સી સી ટુ કોસ ટુ એક્સ વત્તા ટુ પાય બાય થ્રી વત્તા ટુ એક્સ ઓછા ટુ પાય બાય થ્રી અને કોસ ખૂણાની બાદબાકી ટુ એક્સ વત્તા ટુ પાય બાય થ્રી માઇનસ ટુ એક્સ માઇનસ માઇનસ પ્લસ ટુ પાય બાય થ્રી। અહીંથી ટુ પાય બાય થ્રી ટુ પાય બાય થ્રી જતા રહ્યા એટલે ટુ એક્સ વત્તા ટુ એક્સ એટલે ફોર એક્સ ભાગ્યા બે અને અહીંથી ટુ પાય બાય થ્રી અરે સોરી ટુ એક્સ જતા રહ્યા ટુ પાય બાય થ્રી ટુ પાય બાય થ્રી એટલે ફોર પાય બાય થ્રી ભાગ્યા બે થ્રી પ્લસ કોસ ટુ એક્સ ટુ કોસ ટુ એક્સ અને આ થઈ ગયું બે દુ ચાર એટલે કોસ ટુ પાય બાય થ્રી થ્રી પ્લસ કોસ ટુ એક્સ વત્તા ટુ કોસ ટુ એક્સ કોસ ટુ પાય બાય થ્રી એટલે પાય માઇનસ પાય બાય થ્રી બીજું ચરણ બીજા ચરણમાં કોસ નેગેટિવ એટલે આ લખાય માઇનસ કોસ પાય બાય થ્રી માઇનસ કોસ પાય બાય થ્રી એટલે માઇનસ એક દુત્યાંશ ટુ ટુ કટ થઈ ગયા તો થ્રી પ્લસ કોસ ટુ એક્સ અને આ થઈ ગયું માઇનસ કોસ ટુ એક્સ કોસ ટુ એક્સ કોસ ટુ એક્સ ઉડી ગયા તો જવાબ આવ્યો થ્રી બાય ટુ। ફરી એકવાર બરાબર સમજીએ સૂત્ર કયું વપરાય છે બરાબર મગજમાં યાદ કરો ટુ કોસ સ્ક્વેર આલ્ફા ઇઝ ઇક્વલ ટુ વન પ્લસ કોસ ટુ આલ્ફા ટુ કોસ સ્ક્વેર આલ્ફા ઇઝ ઇક્વલ ટુ વન પ્લસ કોસ ટુ આલ્ફા બે વડે ગુણ્યાને બે વડે ભાગ્યા ટુ કોસ સ્ક્વેર આલ્ફા તો વન પ્લસ કોસ ટુ આલ્ફા અહીં જે ખૂણો છે ડબલ કરવાનો વન પ્લસ કોસ ટુ આલ્ફા આ આલ્ફાને બે વડે ગુણવાના ટુ કોસ સ્ક્વેર આલ્ફા વન પ્લસ કોસ ટુ આલ્ફા આલ્ફાને બે વડે ગુણવાના આ થઈ ગયું। આમાં સી પ્લસ સીનું સૂત્ર લગાડ્યું સી પ્લસ સીનું સૂત્ર શું ટુ સી સી ટુ સી સી એટલે શું ખૂણાનો સરવાળો ભાગ્યા બે અને ખૂણાની બાદબાકી ભાગ્યા બે બસ સાદરૂપ આપ્યું અહીં કોસ ટુ પાય બાય થ્રી આવ્યું તેને આવી રીતે ફેરવી દીધું પાય માઇનસ પાય બાય થ્રી પાય માઇનસ એટલે બીજું ચરણ બીજા ચરણમાં કોસ નેગેટિવ એટલે માઇનસ કોસ પાય બાય થ્રી પાય બાય થ્રીમાં નામ જ પડે તો પાય એટલે એકસો એંસી ભાગ્યા ત્રણ એટલે સાઠ માઇનસ કોસ સાઠ માઇનસ એક દુત્યાંશ થયું ને ટુ ટુ ઉડી ગયા માઇનસ કોસ ટુ એક્સ પ્લસ કોસ ટુ એક્સ ઉડી ગયા ત્રણ દુત્યાંશ જવાબ। 95 નંબરનો દાખલો જોઈશું ટેન એક્સ બરાબર થ્રી બાય ફોર પાય લેધેન એક્સ લેધેન થ્રી બાય ટુ થ્રી પાય બાય ટુ પાય લેધેન એક્સ લેધેન થ્રી પાય બાય ટુ એટલે કયું ચરણ પાય થ્રી થ્રી પાય બાય ટુ ત્રીજું ચરણ ફાઇન્ડ ધ વેલ્યુ ઓફ સાઇન એક્સ બાય ટુ કોસ એક્સ બાય ટુ ટેન એક્સ બાય ટુ આ બધાની કિંમત શોધો બધાની કિંમત મળી જાય ખાલી કોસ મળી જાય તો બધાની કિંમત મળી જાય કોસ શોધીએ પહેલાં કોઈ કે કોસ મળે તો કેવી રીતે બધાની કિંમત શોધાય અરે ભાઈ કોસ મળે તો જો વન માઇનસ કોસ એક્સ એટલે ટુ સાઇન્સ સ્ક્વેર એક્સ બાય ટુ ઉપગુણિત સૂત્ર પેલું લિસ્ટ બનાવી દો એમાં અને વન પ્લસ કોસ એક્સ બરાબર ટુ કોસ સ્ક્વેર એક્સ બાય ટુ આ સૂત્ર છે ને વન પ્લસ કોસ એક્સ ઇઝિકલ ટુ ટુ કોસ સ્ક્વેર એક્સ બાય ટુ એ સૂત્રના આધારે એટલે પહેલાં કોસ શોધી કાઢીએ કોસ શોધાય તો બધું શોધાઈ જાય સેક્સ સ્ક્વેર એક્સ ઇઝિકલ ટુ સૂત્ર શું છે વન પ્લસ ટેન સ્ક્વેર એક્સ વન પ્લસ ટેન સ્ક્વેર એટલે થ્રી બાય ફોરનો સ્ક્વેર વન પ્લસ નવ બાય સોળ સો સેક્સ સ્ક્વેર એક્સ બરાબર સોળ વત્તા નવ પચીસ બાય સોળ એટલે કોસ સ્ક્વેર એક્સ એનું ઊંધું થઈ જાય સેક્સ સ્ક્વેર એક્સ પચીસ બાય સોળ હોય તો કોસ સ્ક્વેર એક્સ સોળ બાય પચીસ તો કોસ એક્સ શું થાય પ્લસ માઇનસ ફોર બાય ફાઇવ હવે પ્લસ લેવું કે માઇનસ તો એક્સ કયા ચરણમાં છે પાય લેધેન એક્સ લેધેન થ્રી પાય બાય ટુ એક્સ ત્રીજા ચરણમાં છે અને એક્સ ત્રીજા ચરણમાં હોય ત્રીજા ચરણમાં કોસ કેવું નેગેટિવ એટલે કોસ એક્સની કિંમત માઇનસ ફોર બાય ફાઇવ હવે તમને ખબર જ છે કે
साइन एक्स बाय टू किंमत कई रीते शोधवी तो आ सूत्र है वन माइनस कॉस एक्स बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू शू सूत्र है फरी बोलो वन माइनस कॉस एक्स बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू तो वन माइनस कॉस एक्स की किंमत के लिए मूकी माइनस फोर बाय फाइव अँ थी बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू तो आ माइनस माइनस प्लस थी जाए पाँच एक पाँच ने चार नौ नौ बाय पाँच बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू आ बगड़ो अँ आगे छेद में जैसे नौ बाय दस बराबर साइन स्क्वेर एक्स बाय टू तो साइन एक्स बाय टू बराबर नवड़ा नु वर्गमूल त्रण प्लस माइनस थ्री बाय रूट दस बराबर हवे एक्स बाय टू की पोजिशन जोवी पड़े एक्स की पोजिशन शू थी पाय लेधेन एक्स लेधेन थ्री पाय बाय टू तो बे वड़े भागी नाखो पाय बाय टू लेधेन एक्स बाय टू लेधेन थ्री पाय बाय फोर पाय बाय टू लेधेन एक्स बाय टू लेधेन आ शू लखेलू है बराबर बोलो तो थ्री पाय बाय फोर नेव थी एक सौ पात्री एट क्यों चरण थ्री पाय बाय फोर एक सौ पात्री पाय बाय टू एट नेव कोई कि पाय बाय टू ले क्यों थे नेव पाय एट एक सौ एसी भाग्या बे एट नेव और थ्री पाय बाय फोर एट त्रण गुणिया पिस्तालीस पिस्तालीस तरी एक सौ पात्री नेव थी एक सौ पात्री बीजू चरण एक्स बाय टू बीजा चरण में है एक्स की पोजिशन आपी थी एम एक्स बाय टू की पोजिशन सुधी एक्स बाय टू बीजा चरण में है बीजा चरण में साइन धन हो साइन एक्स बाय टू की किंमत थ्री बाय रूट दस प्लस लेवी पड़े एट साइन एक्स बाय टू की किंमत थ्री बाय रूट दस प्लस चलो वन प्लस कॉस एक्स बराबर सूत्र है टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू आ उपगुणित सूत्र पेलूँ लिस्ट बनाई थी एम उपगुणित सूत्र तो वन प्लस कॉस एक्स की किंमत माइनस फोर बाय फाइव बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू अनुसादरूप आप पांच एका पांच में चार गया एक पंचमांश बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू आ बगड़ो छेद में जैसे वन बाय दस बराबर कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू तो कॉस एक्स बाय टू प्लस माइनस वन अपॉन रूट दस ओके हमें जुड़े अपने एक्स बाय टू की किमत क्या है पाय बाय टू थी थ्री पाय बाय फोर वच्चे एट्ले कि नेव थी एक सौ पात्री बीजा चरण में बीजा चरण में कॉस केव नेगेटिव सो कॉस एक्स बाय टू माइनस वन अपॉन रूट दस प्लस माइनस में माइनस लख्यो टेन एक्स बाय टू हमें डायरेक्ट शोधी काढ़ीशू टेन एक्स बाय टू बराबर साइन एक्स बाय टू अपन कॉस एक्स बाय टू साइन एक्स बाय टू आ शोधियो हमें क्या शोधियो साइन एक्स बाय टू ए आ पड़ू साइन एक्स बाय टू आ साइन एक्स बाय टू थ्री बाय रूट दस और कॉस एक्स बाय टू माइनस वन अपन रूट दस मूकी दीदू रूट दस उड़ी गया थ्री अपन माइनस वन एट माइनस थ्री एवो ने एवं दाखिल बीजो जीशू नाइंटी सिक्स नंबर टेन एक्स माइनस चार तृतीयांश और एक्स बीजा चरण में है तो साइन एक्स बाय टू कॉस एक्स बाय टू टेन एक्स बाय टू मूल्य शोधो आज दाखिल है पंचाणु जो जो कॉपी टू कॉपी दाखिल है पर आप गणाई दीए बराबर नहीं गणशो तो कहसे कि बाकी रही गयो भाई आ एक जेवा दाखला तो कोक दिवस जाते गणो भाई सेक्स स्क्वेर एक्स बराबर सूत्र है वन प्लस टेन स्क्वेर एक्स वन प्लस टेन स्क्वेर एक्स माइनस फोर बाय थ्री नो वर्ग वन प्लस सोल बाय नौ तो सेक्स स्क्वेर एक्स ट्वेंटी फाइव बाय नाइन तो कॉस स्क्वेर एक्स एनु ऊंधु नौ बाय पच्चीस एट कॉस एक्स प्लस माइनस थ्री बाय फाइव पण एक्स कया चरण में आप्यु छे बीजा एक्स बीजा चरण में आप्यु तो कॉस एक्स बीजा चरण में तो ऋण हो कॉस एक्स की किंमत माइनस थ्री बाय फाइव हवे साइन एक्स बाय टू शोधवुं छे आ सूत्र लगाड़वुं पड़े वन माइनस कॉस एक्स बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू वन माइनस कॉस एक्स की किंमत माइनस थ्री बाय फाइव बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू पांच ने त्रण आठ बाय पांच बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू आ टू छेद में जाए तो बे चौक आठ छेद उड़ाड़ी दे आ छेद में जाए तो बे चौक आठ अँ उड़ी जैसे फोर बाय फाइव बराबर साइन स्क्वेर एक्स बाय टू तो साइन एक्स बाय टू प्लस माइनस टू बाय रूट फाइव हवे आपने एक्स बीजा चरण में आप्यो छे एटले पाय बाय टू थी पाय में आप्यो छे एक्स तो बे वड़े भागी नाखो तो पाय बाय फोर थी पाय बाय टू एट पिस्तालीस थी नेव एक्स बाय टू पिस्तालीस थी नेव एट पहलू चरण और पहला चरण में साइन धन एट साइन एक्स बाय टू प्लस माइनस की जगह प्लस टू अपन रूट फाइव लखी दीद चलो हम कॉस के रीते शोधवा वन प्लस कॉस एक्स बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू आपेला उपगुणित सूत्रों से एना पर वन प्लस कॉस एक्स की किमत माइनस थ्री बाय फाइव बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू सादरूप आपो तो पांच ओछा त्रण एट बे बाय पांच बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू आ बगड़ो बगड़ो बे बाजू थी आ छेद में जैसे बगड़ो एट अंश साथ उड़ाड़ी देश वन बाय फाइव बराबर कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू तो कॉस एक्स बाय टू प्लस माइनस वन अपॉन रूट फाइव पण एक्स बाय टू क्या चरण में है पिस्तालीस थी नेव पण पाय बाय फोर लेधेन एक्स बाय टू लेधेन पाय बाय टू पहला चरण में है एट कॉस धन थाय कॉस एक्स बाय टू वन अपॉन रूट फाइव टेन एक्स बाय टू बराबर शू साइन एक्स बाय टू अपन कॉस एक्स बाय टू टू अपॉन रूट फाइव वन अपॉन रूट फाइव रूट फाइव रूट फाइव उड़ी गया टेन एक्स बाय टू टू बाय वन एट टू नाइंटी सेवन नंबर दाखिल जोशू थोड़ो विचित्र दाखिल कॉस एक्स की किमत पंचाणु छन्नु एक जेवा था सत्ताणु नंबर थोड़ो अलग टाइप ना दाखिल कॉस एक्स बराबर माइनस एक तृतीयांश एक्स त्रीजा चरण में है तो साइन एक्स बाय टू कॉस एक्स बाय टू टेन एक्स बाय टू मूल्य शोधो कॉस एक्स की किमत माइनस एक तृतीयांश एक्स त्रीजा चरण में है
ओके डायरेक्ट कॉस एक्स आपी दीधो एटले कॉस शोधवानी जरूर नहीं। पहला में टेन आप टेन पर सेक शोधियो सेक पर कॉस शोधियो पची गण्यू आम वन माइनस कॉस एक्स बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू वन माइनस कॉस एक्स की किमत मूकी माइनस वन बाय थ्री बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू त्रण एक त्रण ने एक चार तत्यांस बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू आ बगड़ो छेद में जाए बे दू चार उड़ी गया टू बाय थ्री बराबर साइन स्क्वेर एक्स बाय टू एट साइन एक्स बाय टू प्लस माइनस रूट टू बाय रूट थ्री। ओके हम एक्स क्या है पाई लेते हैं एक्स लेते हैं थ्री बाय टू तीजा चरण में जे एक सौ एसी थी बसो सित्तेर तो बे वड़े भागी नाखो पाई बाय टू लेते हैं एक्स बाय टू लेते हैं थ्री बाय फोर नेव थी एक सौ पात्री एक सौ पात्री क्या थी लाया थ्री पाई बाय फोर त्राण गुणिया पाई बाय फोर एट पिस्तालीस पिस्तालीस गुणिया त्राण एक सौ पात्री। ओके नेव थी एक सौ पात्री एट बीजू चरण बीजा चरण में साइन धन एट साइन एक्स बाय टू प्लस माइनस जी गए प्लस लिखे रूट टू बाय रूट थ्री। ओके वन प्लस कॉस एक्स बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू वन प्लस कॉस एक्स की किमत मूकी माइनस वन बाय थ्री तो आ थू त्रण एक त्रण ओछा एक टू बाय थ्री बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू आ टू छेद में जैसे एट कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू वन बाय थ्री तो कॉस एक्स बाय टू प्लस माइनस वन अपन रूट थ्री कॉस एक्स बाय टू प्लस माइनस वन अपन रूट थ्री थू एक्स बाय टू क्या चरण में है बीजा पाई बाय टू लेते हैं एक्स बाय टू लेते हैं थ्री पाई बाय फोर बीजा चरण में कॉस केव नेगेटिव एट कॉस एक्स बाय टू माइनस वन अपन रूट थ्री हम शोधवु टेन एक्स बाय टू टेन एक्स बाय टू बराबर शू सूत्र से साइन एक्स बाय टू अपन कॉस एक्स बाय टू आ साइन एक्स बाय टू की किमत मूकी आ कॉस एक्स बाय टू की किमत मूकी रूट थ्री रूट थ्री उड़ी गया जवाब आयो माइनस रूट टी रूट टू माइनस रूट टू जवाब। 98 नंबर दाखिल जोईशु साइन एक्स एक चतुर्थांश एक्स बीजा चरण में है तो साइन एक्स बाय टू कॉस एक्स बाय टू और टेन एक्स बाय टू मूल्य शोधो। 98 नंबर दाखिल साइन एक्स एक चतुर्थांश है सूत्र शू है कॉस स्क्वेर एक्स बराबर वन माइनस साइन स्क्वेर एक्स वन माइनस साइन स्क्वेर एक्स वन आम कॉस तो शोधव पड़े तो सूत्रों में आने बताने किमत मे कॉस शोधवा माथाकूट करी आगला दाखला में कॉस आप दीधु एट कॉस शोधियो ना पहला दाखला में टेन आप सैकंड एना पर कॉस शोध्य चलो वन माइनस वन बाय फोर न स्क्वेर वन माइनस वन बाय सोल सोल ओछा एक पंदर बाय सोल कॉस स्क्वेर एक्स पंदर बाय सोल तो कॉस एक्स प्लस माइनस रूट पंदर बाय फोर पण एक्स बीजा चरण में है एट कॉस एक्स की किमत ऋण देवी पड़े बीजा चरण में कॉस नेगेटिव एट कॉस एक्स माइनस रूट पंदर बाय चार। ओके हवे वन माइनस कॉस एक्स बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू वन माइनस कॉस एक्स की किमत आ माइनस रूट पंदर बाय चार मूकी हवे इजिकल टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू आ चार अँ लसा तरीके अँ गुणाशे फोर वत्ता रूट पंदर बाय चार बराबर टू साइन स्क्वेर एक्स बाय टू आ टू छेद में जैसे एट साइन स्क्वेर एक्स बाय टू बराबर चार वत्ता रूट पंदर बाय आठ तो साइन एक्स बाय टू बराबर प्लस माइनस फरी आखू वर्गमूल चार वत्ता रूट पंदर बाय आठ। हवे एक्स क्या है बीजा चरण में पाई बाय टू लेते हैं एक्स लेते हैं पाई एक्स जो बीजा चरण में हो तो एक्स बाय टू पहला चरण में जो रहे पाई बाय बे वे भागो पाई बाय फोर लेधेन एक्स बाय टू लेधेन पाई बाय टू पहला चरण में और पहला चरण में साइन पर धन कॉस पर धन सो साइन एक्स बाय टू इक्वल टू अंडरवूड चार वत्ता रूट पंदर बाय आठ। हवे कॉस वालू शोधीए कॉस शोधवा माटेनुं सूत्र शू छे वन प्लस कॉस एक्स बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू वन प्लस कॉस एक्स की किमत मूकी माइनस रूट पंदर बाय चार बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू चार माइनस रूट पंदर बाय चार बराबर टू कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू आ टू छेद में जैसे चार माइनस रूट पंदर बाय आठ बराबर कॉस स्क्वेर एक्स बाय टू सो कॉस एक्स बाय टू प्लस माइनस वर्गमूल चार ओछा रूट पंदर बाय आठ। हम ज आप जुड़ू कि एक्स बाय टू क्या चरण में पहला चरण में पाई बाय फोर लेते हैं एक्स बाय टू लेते हैं पाई बाय टू एट पहला चरण में कॉस धन सो कॉस एक्स बाय टू इजिकल टू वर्गमूल में चार ओछा रूट पंदर बाय आठ। टेन शोधीए टेन एक्स बाय टू बराबर साइन एक्स बाय टू अपन कॉस एक्स बाय टू ए वर्गमूल में चार वत्ता रूट पंदर बाय आठ और वर्गमूल में चार ओछा रूट पंदर बाय आठ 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 कट थी गया ए वर्गमूल में चार वत्ता रूट पंदर और नीचे वर्गमूल में चार ओछा रूट पंदर रेशनलाइज समीकरण अथवा करणी करी चार वत्ता वर्गमूल में चार वत्ता रूट पंदर वडे भागे आने गुणिया तो आ वर्गमूल ने वर्गमूल एट वर्गमूल स्क्वेर ने वर्गमूल स्क्वेर एट निकली जाए चार वत्ता रूट पंदर आ वर्गमूल में ए ओछा बी ए वत्ता बी एट वर्गमूल में ए स्क्वेर ओछा बी स्क्वेर चार नो वर्ग सोल रूट पंदर नो वर्ग पंदर वर्गमूल में सोल ओछा पंदर एट वर्गमूल में एक एक नो वर्गमूल एक फरी एक बार बोलूँ छूँ वर्गमूल में ए माइनस बी ए प्लस बी एट वर्गमूल में ए स्क्वेर माइनस बी स्क्वेर थी जैसे ए माइनस बी ए प्लस बी गुणाकार ए स्क्वेर माइनस बी स्क्वेर चार नो वर्ग सोल रूट पंदर नो वर्ग पंदर सोल ओछा पंदर एट एक एकड़ा नो वर्गमूल एक अँ थी वर्गमूल नो स्क्वेर करो એટલે પોતે જ આવે એટલે ટેન એક્સ બાય ટુ ની કિંમત ચાર વત્તા રૂટ પંદર। 99 નંબરનો દાખલો જોઈશું ટેન પાય બાય એટ નું મૂલ્ય શોધો ટેન પાય બાય એટ નું મૂલ્ય શોધો એવો દાખલો છે ફાઇન્ડ ધ વેલ્યુ ઓફ ટેન પાય બાય એટ પાય બાય એટ એટલે 22.5 ડિગ્રી પાય એટલે 180 ભાગ્યા 8 કરો 180 ભાગ્યા 8 કરો એટલે 22.5 થાય
एक्स बराबर पाई बाय एट लीधु तो टू एक्स के बे वे गुणी काढ़ो बने बाजू टू एक्स बराबर टू पाई बाय एट टू एक्स बराबर पाई बाय फोर हम टेन टू एक्स बराबर शू थे टेन पाई बाय फोर टेन टू एक्स सूत्र याद करो टू टेन एक्स अपन वन माइनस टेन स्क्वेर एक्स और टेन पाई बाय फोर की किमत वन एक्स की किमत जो धारी थी लखी दी थी टू टेन पाई बाय एट अपन वन माइनस टेन स्क्वेर पाई बाय एट एक्स की किमत मूकी भाई गभराई ना जसो एक्स की किमत पाई बाय एट टू टेन पाई बाय एट अपन वन माइनस टेन स्क्वेर पाई बाय एट इक्वल टू वन टेन पाई बाय एट बराबर वाई धारी लो तो आ शू थी गयू टू वाई अपन वन माइनस वाई स्क्वेर इक्वल टू वन सादरूप आप तो टू वाई इक्वल टू वन माइनस वाई स्क्वेर आ वाई स्क्वेर आ बाजू आए तो वाई स्क्वेर होता टू वाई माइनस वन इक्वल टू जीरो द्विघात समीकरण थी एना अवयव पड़िए ए वाई स्क्वेर वत्ता बी वाई वत्ता सी इक्वल टू जीरो हो तो ए बराबर वन आ सगुणक वन बी बराबर टू सी बराबर माइनस वन डेल्टा शोधी काढ़ो डेल्टा सूत्र याद करो बी स्क्वेर माइनस फोर ए सी आ अवयव पड़ी गया होत ने तो आ बधी माथाकूट ना करता पण अवयव ना पड़े अँ प्लस वन हो तो पड़े माइनस वन में ना पड़े बी स्क्वेर माइनस फोर ए सी टू स्क्वेर माइनस फोर इंटू वन इंटू माइनस वन चार होता चार आठ डेल्टा आठ थयो ओके હવે એમાંથી વાય શોધવાનું સૂત્ર છે દસમા ધોરણમાં ભણી ગયા માઇનસ બી પ્લસ માઇનસ રૂટ ડેલ્ટા અપોન ટુ એ માઇનસ બી એટલે માઇનસ ટુ પ્લસ માઇનસ રૂટ ડેલ્ટા રૂટ આઠ અપોન ટુ એ ટુ ઇન્ટુ વન માઇનસ ટુ પ્લસ માઇનસ ટુ રૂટ ટુ બાય ટુ ચલો આમાંથી ટુ કોમન કાઢ્યા માઇનસ વન પ્લસ માઇનસ રૂટ ટુ બાય ટુ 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 ઉડી ગયા વાય ઇક્વલ ટુ માઇનસ વન પ્લસ માઇનસ રૂટ એ રૂટ ટુ પણ વાય એટલે શું ધાર્યું હતું ભાઈ વાય એટલે શું ધાર્યું હતું એ ક્યાં ગયું વાય આર્યું વાય એટલે ટેન પાય બાય એટ એટલે ટેન પાય બાય એટની કિંમત માઇનસ વન પ્લસ માઇનસ રૂટ આઠ પણ ટેન પાય બાય આઠની કિંમત ધન જ થાય કારણ કે પાય બાય આઠ એટલે સાડા બાવીસ ડિગ્રી પાય બાય આઠ સાડા બાવીસ ક્યાંથી આવે પાય એટલે એકસો એંસી એકસો એંસીને આઠ વડે ભાગો એટલે બાવીસ પોઈન્ટ પાંચ અને બાવીસ પોઈન્ટ પાંચ ડિગ્રી એટલે પહેલું ચરણ ને પહેલા ચરણમાં મૂલ્ય ધન હોય એટલે આ પ્લસ માઇનસમાંથી પ્લસવાળું મૂલ્ય રાખ્યું બરાબર બે માઇનસવાળું મૂલ્ય કાઢી નાખ્યું એટલે ટેન પાય બાય આઠની કિંમત માઇનસ વન વત્તા રૂટ આઠ આ સ્ટેપ આગળ લખીએ તો ટેન પાય બાય આઠ બરાબર રૂટ ટુ માઇનસ વન અને ટેન પાય બાય આઠની જગ્યાએ ટેન સાડા બાવીસ ડિગ્રી પણ લખાય રૂટ ટુ માઇનસ વન એનું મૂલ્ય હવે એક છેલ્લો દાખલો બાકી છે આ ઇંગ્લિશમાં જે ઇંગ્લિશમાં આપણે નહીં જોઈએ ઇંગ્લિશ મીડિયમવાળા જોશે આપણે ગુજરાતીમાં જોઈએ જે તમારા પેમ્ફલેટમાં પણ છે એક ચક્ર એક મિનિટમાં ત્રણસો સાહીઠ ડિગ્રી પરિભ્રમણ કરે છે એક ચક્ર એક મિનિટમાં ત્રણસો સાહીઠ ડિગ્રી પરિભ્રમણ કરે તો એક સેકન્ડમાં કેટલા રેડિયન માપ જેટલું પરિભ્રમણ કરશે એક ચક્ર એક મિનિટમાં ત્રણસો સાહીઠ એટલે સાઠ સેકન્ડમાં ત્રણસો સાહીઠ પરિભ્રમણ કરે છે સાઠ સેકન્ડમાં ત્રણસો અને સાહીઠ પરિભ્રમણ કરે છે તો એક સેકન્ડમાં કેટલું કરે છ પરિભ્રમણ કરે એક સેકન્ડમાં છ પરિભ્રમણ કરે હવે એક પરિભ્રમણ કરે ત્યારે ટુ પાય રેડિયન જેટલું ફરે એક ચક્ર એક પરિભ્રમણ કરે તો ટુ પાય રેડિયન ફરે તો છ પરિભ્રમણ કરે તો કેટલા રેડિયન ફરે છ ગુણ્યા ટુ પાય બાર પાય એટલે એક સેકન્ડમાં એક ચક્ર બાર પાય રેડિયન જેટલું ફરે બહુ સિમ્પલ છે અહીં ખાલી અહીંયા ગાડી જે મિનિટ છે એની જગ્યાએ સાઠ સેકન્ડ લીધું સાઠ સેકન્ડમાં ત્રણસો સાઠ ડિગ્રી તો એક સેકન્ડમાં છ પરિભ્રમણ સાઠ સેકન્ડમાં ત્રણસો સાઠ ડિગ્રી પરિભ્રમણ કરે છે તો એક સેકન્ડમાં છ પરિભ્રમણ કરે ચક્ર એક પરિભ્રમણ કરે તો ટુ પાય રેડિયન જેટલું ફરે તો છ પરિભ્રમણ કરે તો છ ગુણ્યા ટુ પાય એટલે બાર પાય રેડિયન જેટલું ફરે એટલે એક સેકન્ડમાં ચક્ર બાય પાય રેડિયન જેટલું ફરે ક્લિયર થયું ભાઈ ઓકે હવે આની સાથે આપણે આ દાખલા પૂરા થઈ ગયા સો સુધીના હવે આપણે જે વર્ક કરવાનું છે તે અત્યારથી કહી દઉં તમને કે આપણે વચ્ચે કયા દાખલા છોડી દીધા હતા લગભગ પાસઠથી કે સડસઠથી તો ચોર્યાસી સુધીના દાખલા છોડ્યા છે તો એની થિયરી ચાલશે એક પીરિયડમાં અને એ દાખલા બે પીરિયડમાં ચાલશે એટલે ટોટલ ત્રિકોણમિતિ માટે હવે ત્રણ પીરિયડનું કામ બાકી રહ્યું ત્રણ પીરિયડ પછી ત્રિકોણમિતિ પૂરું થઈ જશે ત્રિકોણમિતિ બેથી ત્રણ વાર ગણવું કારણ કે ત્રિકોણમિતિ નહીં આવડે તો ફિઝિક્સ કાચું રહી જશે મેથ્સ તો કાચું રહેશે જ એમાં બોનસમાં તમને ફિઝિક્સ બી કાચું મળશે એટલે દાખલા બબે ત્રણ ત્રણ વાર ગણવા ના આવડે કે ના સમજ પડે તો ફોન કરીને એપોઇન્ટમેન્ટ લઈ અને સવારના ટાઈમમાં હું ત્યાં રૂબરૂ મળીશ તો તમારે આવી જવું તમારે ડિફિકલ્ટી અથવા ડાઉટ સોલ્વ કરાવી જવું